साथियों नमस्कार। मैं हूं आपका अपना सर्टिफाइड वेलनेस एडवाइजर, क्लीजिंग थेरापिस्ट, डिजिटल इंडिया, हेल्दी इंडिया, वेल्दी इंडिया और ऑल इंडिया नेक्स्ट मनी प्रमोटर वीएन ताड़े। और आप देख रहे आपका अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल डिजिटल इंडिया, हेल्दी इंडिया, वेल्दी इंडिया। साथियों, आज हम आपके लिए लेकर के आए एक ऐसी खुशखबर। क्या आप खराटे लेते हैं तो आपको ओएसए का खतरा हो सकता है। ओएसए क्या है और इससे हम कैसे बच सकते हैं, इसका आज लाइव प्रसारण हमारे साइंटिस्ट डॉक्टर राजेश सिंह सर के द्वारा शाम को 8 बजे नेक्स्ट शॉपी के माध्यम से दिया जा रहा है। साथियों, ये नेक्स्ट वेलनेस सेशन अटेंड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाकर के नेक्स्ट शॉपी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और अपना फ्री रजिस्ट्रेशन करके साइन अप करके इस प्रोग्राम का लाभ उठाएं। साथियों, इस साइन अप करने के लिए आपको जिसने भी ये वीडियो भेजा है उनसे आप कांटेक्ट करें और उनका रेफरल कोड लेकर के आप इसको साइन अप करके इस प्रोग्राम का लाभ उठा सकते हैं। थैंक यू दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, जय नेक्स्ट मनी, जय जय नेक्स्ट मनी, घर घर नेक्स्ट मनी।